डॉक्टर मनीष अग्रवाल वोकार्ड का सेंटर हेड ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने हार्ट वर्ल्ड हार्ट डे के मुजस यहां पर करी है जिससे कि कम्युनिटी को यह पता रहे कि वोकार्ड हॉस्पिटल अग्रणी अस्पताल है हेल्थ केयर हार्ट के रिलेटेड सर्विसेज के अंदर हम यहां पर एक्सेसिबल और अफोर्डेबल कार्डियोलॉजी में सारी केयर देते हैं जिसके अंदर आयुष्मान योजना और महा योजना कार्ड चलता ही है चौबीस घंटे इमरजेंसी चलती है सीनियर सबसे सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट की टीम शायद सौराष्ट्र में डॉक्टर धर्मेश हैं डॉक्टर जयदीप हैं डॉक्टर अभिषेक डॉक्टर कपिल वीरपरिया डॉक्टर वर्षित आती डॉक्टर चिंतन कार्डिक सर्जन कम्प्रीहेंसिव टीम है 24 घंटे अवेलेबल रहते हैं और उसके साथ में डीएनबी का इंस्टीट्यूट भी है कार्डियोलॉजी में जो कि हमारे पास सीट है शायद सौराष्ट्र में हमारे पास ही सीट अवेलेबल है जो कि पहले हैं कार्डियोलॉजी के अंदर दूसरी चीज़ कम्युनिटी के अंदर एक केवल ये तो बात कर रहे हैं हम केवल जब डिजीज़ हो जाता है या कोई व्याधि हो जाती है उसके बाद उपरांत उपचार की उससे पहले भी जो उसका बचाव कर पाए एक पर्टिकुलर एज में हेल्थ चेकअप प्रिवेंशन कर पाए उसके लिए भी हमने एक सात सौ निन्यानवे का बहुत ही सुलभ पैकेज उपलब्ध करा रखा है कि कोई भी व्यक्ति आकर के और इतने कम पैसे के अंदर भी अपनी सारी हृदय संबंधित बड़ी से बड़ी जाँचें जो कि दस से पंद्रह हज़ार की होती हैं वो जाँच करा करके और एक सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट का कंसल्टेशन ले सकता है वो भी हमने केवल समाज के उद्धार के लिए जब से ये बहुत यंग डेथ्स होने लगी हैं हमने ये उजवनी भी करी हुई है हमारा कार्ड का हमेशा रहा है कि लाइफ विंस मतलब कि जिंदगी ही हमेशा जीते पैसे का अभाव बीच में नहीं आए हार्ट चलेगा जब तक कि मनुष्य का जीवन चलेगा उस पर और साथ में व्याधि का उपचार और व्याधि नहीं हो उसके उपचार के लिए भी नहीं हो उसके बचाव के लिए भी हम कार्यरत हैं यही हमारा मोटिव है उसी के लिए वो हार्ट जो भी नाम ही अपने आप में एक बड़ी चीज़ है जो बताती है इसी के साथ हम लोग बदलाव के संकेत करते हैं मैं चाहूँगा डॉक्टर जयदीप भी आपको एक विषय हार्ट से विषय के उपलक्ष्य में बात करें हूँ डॉक्टर जयदीप देसाई कार्डियोलॉजिस्ट वोकार्ड हॉस्पिटल मेरी पास एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है आ वर्ल्ड हार्ट डे ने दिवसे हूँ बधाने कहूँ मार जनरल टॉक में कि सब कोईएता हेल्थनी एस करवी जो આપણે માર્કેટમાં બધા જ એસઆઈપી કરીએ છીએ દર મહિને બે મહિને કે ત્રણ મહિને દસ હજાર પંદર હજાર કે જે આપણે ઇન્વેસ્ટ કરીએ છીએ અને એ ઇન્વેસ્ટ કરેલા પૈસા પાંચ વર્ષે દસ વર્ષે વધે છે ત્યારે આપણને બહુ આનંદ થાય છે પણ કોઈ એસઆઈપી હેલ્થની કરતું જ નથી એટલે મારી સલાહ છે કે જે તમે એ માર્કેટમાં ઇન્વેસ્ટ કરો છો એ તમારામાં પોતામાં ઇન્વેસ્ટ કરો દર ત્રણ મહિને છ મહિને કે વર્ષે જો તમે અમુક રકમ તમારા સ્વાસ્થ્ય માટે ઇન્વેસ્ટ કરશો તો આજથી પાંચ વરસ દસ વર્ષ રહીને જે મૂડી અને તમારું જે શરીર રહેશે એ તમને તે દિવસે જે રિટર્ન મળવાનું છે એ માર્કેટ કરતાં વધારે રિટર્ન આવશે એટલે મારી રિક્વેસ્ટ આ વર્લ્ડ આર્ટ ડેને દિવસે એ જ છે કે એસઆઈપી કરો પણ તમારી જાત ઉપર તમારા હેલ્થ માટે એસઆઈપી કરો